कैसे चालू हो गया था ये प्रॉब्लम? सर पहले मतलब कभी कभी आता था, जैसे नहीं होता है कि कभी मतलब कुछ फ्रूट्स वगैरह ठंडा शाम को खा ली तो हो गया, लेकिन ऐसे नहीं होता था। 4-5 महीने सही भी रहती थी बीच में, लेकिन अब क्या है, अब कंडीशन ये है सर, 10 दिन सही रहती है। जैसे मान लीजिए अभी खांसी आ रही है, 10 दिन सही रहेंगी, फिर 10 दिन बाद फिर जुकाम हो जाएगा। ऐसे मुंह खोले रहती है क्या हमेशा? हाँ नहीं सर, ये मुंह खोले खुला रहती रहता है। है। और यहाँ पे जब से जैसे खांसी झाग खुले सर, ये खांसी वाली प्रॉब्लम है, जैसे उठती है सुबह ना तो पूरा एकदम लगता है कि गीला गीला बिल्कुल, लार गिरती है? जी लाल टाइप जी सर, बहुत झाग की तरह, वाइट वाइट बिल्कुल रहता अच्छा। है। बहुत गंदा लगता है देखने में। कितने महीने हो गए खांसी आते ये? सर वही ठंडक स्टार्टिंग से सर आ रही है। अभी ये वाली खांसी सर ये 10 दिन सही थी, फिर हो गई है। अच्छा। सर और कोई लगातार दिक्कत इसको? परेशान। नहीं सर, और तो कोई, बस सर चिड़चिड़ी रोती भी है बहुत ज़्यादा इस समय, बहुत ज़्यादा रो रही है। जैसे ना रह रह के हमेशा इसको हर चीज़ जिद्दी हो गई है बहुत ज़्यादा। पहले आप आई थी तो कितने दिनों से इसको खांसी आ रहा था? सर तो बहुत ज़्यादा सूखी खांसी आ रही थी, उस टाइप की नहीं आ रही है। लेकिन क्या फ़ायदा हुआ? कितने दिन के बाद से फ़ायदा होने लगा इसको? सर पहले ही दिन से, अच्छा अच्छा। पहले ही दिन से बहुत रिलीफ, बहुत ज़्यादा। बस ठीक है, अब जाओ, आप ठीक हो गई बस। तब से कोई खांसी उसी कुछ या कोई बीच में सर कंप्लेन? कभी कभी ऐसे कोल्ड ड्रिंक वगैरह सब कुछ खा रही हैं, पी रही हैं, हाँ। ठीक है। अच्छा। नहीं तो कुछ भी ठंडा गर्म होता था तो वही बता रहे थे ना, नुकसान कर देता। सर इस टाइम तो सही है। कैसी हैं आप? ना बर्थडे पार्टी अटेंड की है, लेकिन कितना चिल्ड पानी आने से आप कोल्ड ड्रिंक वगैरह सब पी हैं।